भैया फ़ोन ठीक करवाना था। हाँ दिखाओ क्या हो रहा है फोन बंद हो जा भैया, ये अपने आप फ़ोन चलता चलता। में। लाओ दिखाओ अभी देख के बता रहा हूँ अपने आप बंद हो हाँ जाएगा। अपने आप। बैटरी डलेगी भैया इसमें, नहीं बैटरी खराब होगी। ओरिजिनल तो डाल दोगे भैया बैटरी? ओरिजिनल है हमारे में तो बैटरी बिल्कुल बढ़िया ओरिजिनल चलेगी, मार्केट से भी तगड़ा बैकअप देगी। कितना टाइम लग जाएगा भैया? ये टाइम तो 1 हफ्ता लग जाएगा। भैया 1 हफ्ता तो बहुत ज़्यादा है। इसकी डिस्प्ले में दिक्कत आ रही है, डिस्प्ले आपकी पड़ जाएगी कम से कम 2500 रुपये की डिस्प्ले आ जाएगी। और ओरिजिनल सेट मेरे पास डलवाओ 5,000। पार्ट वार्ट तो निकालने के?